गाइस, वेलकम टू माय चैनल माही मून प्रिंसेस। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम ये पैरोट कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। गाइस, दिस इज वेरी इजी। हम ये पैरोट नंबर 3 से ड्रॉ करेंगे। सो कम ऑन, लेट्स स्टार्ट। सो गाइस, हमें पैरोट ड्रॉ करने के लिए चाहिए होगा ऐसा वाइट पेपर, देन पेंसिल, देन कलर्स। हमें चाहिए होगा रेड कलर, फिर डार्क ग्रीन कलर, फिर ब्राउन कलर और फिर लाइट ग्रीन कलर। सो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं ड्रॉ करना। सबसे पहले तो हमें पैरोट ड्रॉ करने के लिए ऐसा 3 ड्रॉ करना होगा। फिर 3 ड्रॉ करने के बाद यहाँ एक पॉइंट लगाना होगा, बिल्कुल इसी तरह से। फिर गाइस, आपको पॉइंट लगाने के बाद यहाँ से बिल्कुल ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है। फिर यही लाइन यहाँ से यहाँ तक ऐसे ले जानी है, ठीक है गाइस। फिर ये जो लाइन है ना, उसे हम यहाँ से यहाँ तक ऐसे ले जाएंगे, ठीक है। फिर गाइस, ये जो है ना, उसे हम यहाँ पे जॉइंट कर देंगे। फिर गाइस, जॉइंट करने के बाद यहाँ से हम एक ऐसी स्ट्रेट लाइन लेंगे और एक यहाँ से। फिर हम ऐसे डिज़ाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। ऊपर ही इससे छोटा थोड़ा ऐसा ही सेम ड्रॉ कर देंगे और अब उसके ऊपर हम ऐसा ड्रॉ करेंगे, ठीक है। और उसके भी ऊपर हम ऐसा ही सेम लेकिन थोड़ा ऐसा बड़ा ड्रॉ करेंगे। फिर अब ये जो है ना, उसे हम यहाँ से यहाँ तक लाके यहाँ पे जॉइंट कर देंगे। फिर गाइस, अब हम पैरोट जो डाली पे बैठता है ना, वो ड्रॉ करेंगे। डाली ड्रॉ करने के लिए हमें ऐसा पहले ड्रॉ करना होगा, फिर ऐसी स्ट्रेट थोड़ी क्रॉस लाइन ऐसे ड्रॉ करनी होगी। फिर ऐसी डाली ड्रॉ कर देनी होगी, ओके गाइस। फिर गाइस, डाली ड्रॉ करने के बाद हमें यहाँ पे पैरोट की ऐसी आईज ड्रॉ करनी है और उसमें ऐसा कर देना है, ठीक है। फिर हमें पैरोट का ऐसा बेल्ट ड्रॉ करना है, ठीक है गाइस। फिर हमें पैरोट के ऊपर का ये ड्रॉ करना है। अब हमें पैरोट की बीक ड्रॉ करनी होगी। पैरोट की बीक ड्रॉ करने के लिए हमें यहाँ से ऐसा करना होगा और यहाँ से भी ऐसा करना होगा। फिर यहाँ से अंदर ऐसी स्ट्रेट लाइन खींचनी होगी, फिर इसे यहाँ पर जॉइंट कर देना होगा, तो हमारी पैरोट की बीक भी ड्रॉ हो जाएगी। सो गाइस, देखिए हमारा पैरोट ड्रॉ हो चुका है। अब हम इसमें कलर करेंगे। अभी हमें कलर करने के लिए चाहिए होगा डार्क ग्रीन कलर, ब्राउन कलर, रेड कलर और लाइट ग्रीन कलर, ठीक है। तो हम लेंगे सबसे पहले रेड कलर, बाकी दूसरे सब कलर को साइड कर दो। सो हमें ये रेड कलर पैरोट की बीक में करना है। फिर हमें पैरोट की बीक में ये कलर रेड कलर करने के बाद हमें यहाँ पे रेड कलर करना है। ठीक है। अब ये जो पैरोट का बेल्ट जैसा है ना,
वहाँ पे भी हमें रेड कलर करना होगा। फिर गाइस अब आपको रेड कलर रख देना होगा और ब्राउन कलर उठाना होगा। अभी हम ब्राउन कलर यहाँ इसकी डाली में करेंगे। ठीक है, अब हम करेंगे लाइट ग्रीन कलर। सो हमें लाइट ग्रीन कलर जहाँ करना है वहाँ मैं बॉर्डर कर देती हूँ, फिर आपको बताती हूँ। ठीक है गाइस। अब गाइस मैंने जहाँ जहाँ लाइट ग्रीन कलर की बॉर्डर की है वहाँ वहाँ हमको लाइट ग्रीन कलर करना है। सो ठीक है गाइस, अब मैं आपको मिलती हूँ लाइट ग्रीन कलर करने के बाद। सो गाइस मैंने लाइट ग्रीन कलर भी कर लिया है। अब हमें यहाँ इसके पंख में डार्क ग्रीन कलर करना होगा। तो चलिए मैं अब आपको डार्क ग्रीन कलर करने के बाद मिलती हूँ। सो गाइस मैंने डार्क ग्रीन कलर भी कर लिया है। सो हमारा पैरोट हो गया कंप्लीट। सो गाइस हम लोग ऐसे ही पैरोट ड्रॉ करके उसमें कलर कर सकते हैं बहुत इजीली। सो गाइस ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाय बाय, टेक केयर, सी यू।